क्या आप अपने लार्ज फैमिली के लिए एक स्मार्ट और एफिशिएंट वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? ये 8 kg कैपेसिटी वाली फुली ऑटोमेटिक AI पावर्ड मशीन शानदार वॉश क्वालिटी और 5 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ आती है। आइए इसके बेहतरीन फीचर्स को डिटेल में समझते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम डिजाइन एंड परफेक्ट डायमेंशंस। इस मशीन का प्रीमियम ब्लैक कलर और एंटी रस्ट प्रूफ बॉडी इसे बहुत अट्रैक्टिव बनाते हैं। इसके परफेक्ट डायमेंशंस इसे किसी भी फ्री स्टैंडिंग स्पेस में आसानी से फिट होने में मदद करते हैं। ये सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है जो लंबे समय तक ड्यूरेबिलिटी और बेहतरीन स्टेबिलिटी इंश्योर करती है। स्मार्ट कंट्रोल्स एंड वॉशर डिस्पेंसर। इसके फ्रंट पैनल पर टच कंट्रोल और नॉब का शानदार कॉम्बिनेशन दिया गया है जिससे वॉश प्रोग्राम्स सिलेक्ट करना बहुत आसान है। साथ ही इसमें एक डेडिकेटेड डिटर्जेंट डिस्पेंसर ड्रॉ मिलता है जो एक्वा एनर्जी टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर डिटर्जेंट एक्शन को बेहतर बनाता है और कपड़ों का कलर प्रोटेक्ट करता है। इनोवेटिव ड्रम डिजाइन एंड पावरफुल मोटर। इसका इनोवेटिव स्टेनलेस स्टील ड्रम एक जेंटल वाटर कुशन बनाता है जो डेलिकेट्स को डैमेज से बचाता है। इसके बैक पैनल के पीछे एक पावरफुल इको इन्वर्टर मोटर लगी है। ये मोटर 1400 RPM की हाई स्पीड और साइलेंट ऑपरेशन डिलीवर करती है जिससे कपड़े बहुत तेजी से ड्राई होते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।